गर्भ में बच्चे के लिए कौन सी आवाज़ें सबसे प्रभावी होती हैं? गर्भ में बच्चा सबसे पहले माँ की आवाज़ सुनता है, जो उसे सुरक्षा का एहसास दिलाती है। इसके बाद दिल की धड़कन भी बच्चा महसूस करता है, जो उसे सुकून देती है। धीरे धीरे बाहरी आवाज़ें भी बच्चे तक पहुँचने लगती हैं, लेकिन वो हल्की होती हैं। बच्चा इन आवाज़ों को पहचानने लगता है, जिससे उसकी मानसिक विकास की शुरुआत होती है। संगीत भी बच्चे पर सकारात्मक असर डालता है, खासकर अगर वह हल्का और मधुर हो। ये सभी आवाज़ें बच्चे के मस्तिष्क और भावनात्मक विकास में मदद करती हैं। इस प्रक्रिया से बच्चा अपने आसपास की दुनिया को समझने की क्षमता विकसित करता है।